Hello and welcome back to my channel called Hangout Meal. My name is Shazli Naz and I hope you all are doing good. मैं आज बनाने जा रही हूँ भुना चिकन. So let's get started with the ingredient. For marination we need आधा किलो चिकन, 1 small bowl दही, 1 tablespoon हल्दी पाउडर, 4 हरी मिर्च, 1 tablespoon नमक. For cooking we need 1 small bowl तेल, 8 प्याज, 4 लौंग, 2 तेज़पत्ता, 2 टेबलस्पून अदरक का पेस्ट, 3 टेबलस्पून लहसुन का पेस्ट, 1 कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, हाफ टेबलस्पून गरम मसाला एंड लास्ट हाफ कप वाटर. नाउ सबसे पहले हम चिकन को मैरिनेट करेंगे. मैरिनेशन के लिए हमें चाहिए 4 ग्रीन चिलीज यानी हरी मिर्च, 1 टेबलस्पून टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून सॉल्ट यानी नमक. आप नमक अपने अकॉर्डिंग भी डाल सकते हो. 1 बाउल ऑफ कर्ड यानी दही हमें अच्छे से मिक्स कर देना है सो देयर इज नो लम ऑन इट. अब पूरे मसाले को अच्छे से मिक्स करना है चिकन के साथ और इसे मैरिनेशन के लिए हम पूरी रात रखेंगे. मिनिमम हम मैरिनेशन के लिए 2 आवर्स रख सकते हैं. ना ये हमारा मैरिनेटेड चिकन ऑलमोस्ट रेडी हो गया है. नाउ टर्न ऑन द फ्लेम एंड पुट कढ़ाई ऑन इट. मैंने यहाँ पे एल्युमिनियम की कढ़ाई ली है. आप कोई भी क्रॉकरी यूज़ कर सकते हो. मैं इसलिए ये प्रेफर करती हूँ क्योंकि इससे कलर भी थोड़ा अच्छा इनहेंस होकर आता है और मुझे भूनने में बहुत इजी पड़ता है इसमें. तो इसलिए मैं बड़ा साइज़ वाला एल्युमिनियम का कढ़ाई यूज़ करती हूँ. नॉन स्टिक कढ़ाई छोटे छोटे होते हैं इसलिए मैं ज़्यादातर ये प्रेफर करती हूँ. देन ऐड ऑयल. फिर आप इसमें क्लोव्स डाल देना जब तेल गर्म हो जाएगा यानी लौंग. देन ऐड बे लीफ यानी तेज पत्ता. अब हम ऐड करेंगे इसमें 1 बिग बाउल ऑफ स्लाइस्ड अनियन यानी प्याज और हमें इसे लाइट ब्राउन करना है. ये कम से कम अप्रॉक्स 15 to 20 मिनट्स लेगा लाइट ब्राउन होने में. सो इसमें बहुत पेशेंस की ज़रूरत है. ऑफ कोर्स बिरयानी करने में एक अच्छा बिरयानी का कलर लाने में हमें थोड़ा सा पेशेंस रखना चाहिए. और यू कैन सी अनियन का यानी प्याज का कलर धीरे धीरे चेंज होने लगा है. नाउ ऑलमोस्ट हमारा अनियन लाइट ब्राउन हो चुका है ऑलमोस्ट. सो यहाँ पे हम ऐड करेंगे अपना मैरिनेटेड चिकन. और अब इसे अच्छे से हमें भूनना है. आपको तेज़ आंच पे पहले थोड़ा देर 5 मिनट कम से कम तेज़ आंच पे हमें इसे अच्छे से भूनना है सो दैट धीरे धीरे चिकन का जो कलर है वो चेंज होना स्टार्ट हो जाएगा. नाउ यू कैन सी कि कलर हल्का थोड़ा सा ना वाइटिश टोन में जा रहा है. जब तेल थोड़ा सा हल्का हल्का दिखने लगे देन ऐड 3 टेबलस्पून ऑफ गार्लिक पेस्ट यानी लहसुन का पेस्ट एंड 2 टेबलस्पून जिंजर पेस्ट यानी अदरक का पेस्ट और फिर उसे अच्छे से भूनना है हमें. आफ्टर 2 to 3 मिनट्स हम यहाँ पे ऐड करेंगे 1.5 टेबलस्पून ऑफ रेड चिली पाउडर यानी लाल मिर्च. देन ऐड गरम मसाला.
हम इसे अप्रॉक्स 5 मिनट तक भूनेंगे धीमी आंच पर। कि यहाँ पे चिकन में हल्का बबल्स आने लगे हैं, बॉयल होने लगा है। सो इसे हमें धीमे आंच पे ढककर 5 मिनट तक के लिए पकाना है। आफ्टर 5 मिनट्स हमें ये देखना है कि चिकन गला है कि नहीं गला है। हमें चिकन को 90% तक ही पकाना है, क्योंकि हम जब लास्ट में भूनेंगे उस टाइम बाकी चिकन अच्छे से पक जाएगा। इसलिए हमें इस बात का ध्यान रखना है कि चिकन को हमें 90% तक ही पकाना है ढक के। अगर चिकन अच्छे से गल गया है देन इट्स ओके। अगर नहीं गला है तो उसे थोड़ा देर और आप ढक के पका लें एंड देन उसे तेज़ आंच पे भूनें। हमने जो पहला स्टेप किया था वो सारा धीमे आंच पे था। हमें ये ध्यान रखना है जब हम लास्ट में चिकन को भूनेंगे, जब वो गल जाएगा 90%, जब हम भूनेंगे उसे तो तब हाई फ्लेम होगा, यानी आग जो होगी वो थोड़ी सी तेज़ होनी चाहिए, यानी हाई होनी चाहिए। बिकॉज़ क्या होता है कि जब आप भूनते हो तेज़ आंच पे तो वो थोड़ा सा ना स्टिकीनेस नीचे से चिपकने लगता है, उसका फ्लेवर बहुत अच्छा इन्हेंस होके आता है। हमें ये भी ध्यान रखना है कि चिकन को हमें लगने नहीं देना है, कंटिन्यूसली हाथ थोड़ा सा अच्छे से हमें चलाते रहना है सो दैट जलेगा नहीं चिकन। अदरवाइज़ अगर आप तेज़ आंच पे चिकन को ऐसे रख दोगे तो वो जलना स्टार्ट हो जाएगा। इसलिए हमें साथ साथ चलाते भी रहना है तेज़ आंच पे और उसे अच्छे से भूनना है। नाउ ऑलमोस्ट हमारा ऑयल यानी तेल अच्छे से सेपरेट आउट हो चुका है, यानी हमारा भुना चिकन रेडी है। नाउ इट्स टाइम टू सर्व एंड ट्रस्ट मी, ये रेसिपी बहुत ही डिलीशियस है। यू मस्ट ट्राई दिस and do not forget to like and subscribe to my channel. Till then, eat healthy and stay healthy.